एक छोटे से गांव में एक नीली चिड़िया रहती थी। उसका सपना था कि वह आसमान के उस पार उड़कर नए नए जंगल और पहाड़ देखे। हर सुबह वह आसमान की ओर देखती और सोचती, एक दिन मैं भी वहां पहुंचूंगी। लेकिन गांव के लोग उसे रोज पिंजरे में बंद कर देते। वह धीरे धीरे कमजोर होने लगी। एक दिन उसने हिम्मत जुटाई, पिंजरे का दरवाजा खोलकर उड़ने लगी। वह ऊंचाई पर पहुंची ही थी कि थककर नीचे गिर गई। गांव के बच्चों ने उसे उठाया, मगर उसकी आखिरी सांस में भी उसकी आंखें आसमान की ओर थीं। लोगों ने पहली बार महसूस किया कि उन्होंने